कई मैं तो ये लड़कियों वाली बात मैं क्यों कहता हूँ। देखो लड़कियां मेरे आ रही हैं, लड़कियां मुझसे परहेज नहीं करती। मैं ये महसूस कराना चाहता हूँ लड़कियों से भी, तुम जाकर देखो उसके यहाँ, तब भाभी को पता तो लगे। भाभी को बहू के ऊपर बात आ गई तो भाभी एकदम बीएस साहब पे गुस्सा हो गई। ये कह रही थी कि बीएस साहब ने देखो यहाँ गलती करी है। बीएस साहब मैंने जवाब दे दिया ना, इनसे दोनों से एक दिन और करें। मैं चुप रहा, मैंने की बात में जवाब दूंगा। मैंने की अब मैं और मैंने की मोनो होंगे या यहाँ बीएस साहब ने गलती करी कि देखो पहला फंक्शन था तो आना चाहिए था उन्हें, 10 मिनट के लिए आते। मैं तो ज्यादा कह दूं नहीं, गलती दोनों तरफ से करी है ना। मान लो उन्होंने गलती करी तो पहले तो गलती बोलू नहीं करी है। सबसे पहले तो उनकी है। देखो सबसे पहली गलती बोलू की है, या तो कार्ड छपते ही नहीं, और कार्ड छपे तो भाई तुम्हें देने जाना चाहिए। भाई दोनों तरफ से गलती नहीं बताऊंगा। देखो बीएस साहब की गलती इसमें लेस मात्र नहीं है। फिर वो भी वही है ना। नहीं